क्या आपका मुंह ठीक से नहीं खुल पाता, कान के पास क्लिकिंग साउंड आती है, या जॉ में हमेशा भारीपन और दर्द बना रहता है? तो इसकी छुपी हुई वजह हो सकती है आपकी लेटरल पेरिगोइड मसल। ये एक छोटी लेकिन सबसे ट्रिकी जॉ मसल है जो जॉ मूवमेंट और टीएमजे अलाइनमेंट को कंट्रोल करती है। जब इस मसल में ट्रिगर पॉइंट्स डेवलप हो जाते हैं तो ये दर्द को टीएमजे, टेम्पल्स और ईयर तक रेफर कर सकते हैं। साथ ही इस मसल का स्पैज्म, जॉ लॉक, टेंशन, हेडेक्स और चूइंग या स्पीकिंग में भी कांस्टेंट अड़चन करता है। माइग्रेडेंट क्लिनिक में हम इन डीप ट्रिगर पॉइंट्स को टारगेट करते हैं थ्रू न्यूरोमस्कुलर थेरेपी, मैनुअल इंट्राओरल रिलीज और प्रेसाइज ट्रिगर पॉइंट इंजेक्शंस के जरिए, ताकि नेचुरल जॉ मूवमेंट वापस आए और लंबे समय से चला आ रहा दर्द खत्म हो। क्योंकि असली राहत अंदर से शुरू होती है और अक्सर ये लेटरल पेरिगोइड से ही तो शुरू होती है।